चलिए जानते हैं कि खट्टी डकार और या तो कच्ची डकार हमें क्यों आती है। हम खाना खाने के बाद तुरंत पानी ज़्यादा पी लेते हैं या तो खाना खाते खाते बहुत ज़्यादा पानी पी लेते हैं। खाना खाने के बाद हम वॉक नहीं करते हैं या तो वज्रासन में नहीं बैठते हैं और डायरेक्ट जाके सो जाते हैं। इसके वजह से हमारा पाचन नहीं हो पाता है खाने का। इसके लिए आपको कच्ची डकार सुबह में आती है और सुबह पेट साफ नहीं होता है। तो हमें ये ध्यान में रखना है कि खाना खाने के तुरंत बाद ही हमें सोना नहीं है, थोड़ा सा वॉक करना है और खाना खाते खाते ज़्यादा पानी नहीं पीना है और ज़्यादा ओवर ईटिंग भी नहीं करना है। तो चलिए देखते हैं कि कौन सी एक्सरसाइज हमें कच्ची डकार से छुटकारा दिलाएगी। चलिए, सबसे पहले हम एक दरी या चटाई के सहारे सुखासन या पद्मासन में बैठ जाएं और दोनों तरफ अपने हाथों को लेके मूवमेंट करें, जिससे हमारे शरीर में रुकी हुई गैस जो है बाहर की तरफ आएगी। अपच की समस्या है उसमें भी बहुत जल्दी राहत मिलने लगेगा। इस एक्सरसाइज को हमें 5-5 बार दोनों तरफ 10-10 सेकंड होल्ड करके करें। जब हम नीचे की तरफ जाएं तो सांस को पूरी तरह से छोड़ दें और ऊपर की तरफ जब आएँ तो सांस को लेते हुए आएँ। उसके बाद हमें उल्टा लेट जाना है और भुजंग आसन के पोजीशन में आके धीरे धीरे सांस को ऊपर की तरफ भर के पूरी तरह से अपने मेरुदंड पे खिंचाव करें। अच्छे तरीके से हम ऊपर की तरफ देखें, रोक के रखें। इस एक्सरसाइज को भी हमें कम से कम 10 बार करना है और ऊपर जाके 10 सेकंड तक होल्ड रखें। यह एक्सरसाइज भी हमारे अपच की समस्या को दूर करने के लिए बहुत ही उत्तम एक्सरसाइज माना गया है। चक्की आसन। चक्की आसन में हम इस तरह से दंडासन के पोजीशन में बैठ जाएं या पैरों को फैला लें। दोनों पोजीशन में हम इसे कर सकते हैं। ऐसे दोनों हाथों को बांध लेना है और आगे की तरफ घूम के जैसे जिस तरह चक्की चलती है उस तरह से अपने शरीर का मूवमेंट करना है। इसे भी हमें 10-10 बार दोनों तरफ से करना है। अब हम करेंगे त्रिकोणा आसन। त्रिकोणा आसन में हम अपने दोनों पैरों में 1 फीट का गैप कर लेंगे। सांस को भरते हुए अपने हाथ को ऊपर लें और दोनों तरफ टर्न करना है। जब हम नीचे की तरफ जाएं तो सांस को छोड़ दें और ऊपर की तरफ आएं तो सांस को लेते हुए आएं। यह गैस और साइड फैट कम करने के लिए, अपच की समस्या के लिए बहुत ही अच्छा एक्सरसाइज माना गया है। इसे भी हमें 10-10 बार दोनों तरफ से करना चाहिए और इसमें नीचे जाने के बाद 10 सेकंड तक रोकें और उसके बाद धीरे धीरे ऊपर की तरफ आ जाएं। अब हम करेंगे चंद्र आसन। चंद्र आसन में भी 1 फीट की गैप तो होगा। दोनों हथेलियों को बांध लेना है, ऊपर की तरफ खिंचाव करके अपने शरीर को एक तरफ मोड़ना है और मोड़ने के बाद वहाँ पे रुकें, सांस को रोक के रखें। ऊपर आके इसमें सांस को छोड़ना है। जब हम साइड में जाएं तो सांस को रोकें और जब ऊपर की तरफ आएँ तो सांस को छोड़ दें। इस प्रक्रिया को भी हमें 10-10 बार करना चाहिए। अगर मेरा ये वीडियो आपको पसंद आया हो तो प्लीज़ इसे लाइक, शेयर और कमेंट करके बताएं कि ये कैसा लगा और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तब तक के लिए स्टे सेफ एंड स्टे हेल्दी।